गिर जिसके कारण से कर मौत होगी से तला अभी हमन अंतिम संस्कार का बोले तो मरघटी दे देबो। चला भी मरघटी दे देबो। ये दे हमर गड्ढा ठीक ठाक है। हमारा तो फिलहाल जंगल में एक से एक देखने मिल जाते। हमारे थे तो इतना ज़्यादा साधन नहीं था। लाठी में खोद खोदी के हमने ला मरघटी दे देता है। अगर आप मतलब भी ऐसे कुछ पक्षी मारे उमरे दिख जाते तो हम अगर हो सके तो मरघटी दे दिया करो। हाँ तो फिलहाल दे देने। तो आज के ब्लॉग में इतना ही रही संगवारी हो। तो मिल अगले ब्लॉग में। बाय बाय।